ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਆਰ ਹੇਅਰ ਟੂ ਵਰਸ਼ਿਪ ਜੀਸਸ ਕ੍ਰਾਈਸਟ ਓਕੇ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰੀਏ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੀਏ ਕਲੋਜ਼ ਯੋਰ ਆਈਜ਼ ਪਲੀਜ਼ ਹਾਂਜੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਭੈਣੋ ਭਾਈਓ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਾ ਤਖਤ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੀਸਸ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਤੇਰੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰ ਰਹੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇਸ ਦਿਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਤੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਪਿਆਰ ਕੇ ਲਈ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਾਥ ਕੇ ਲਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੇ ਲਈ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਤੇ ਕਿ ਤੂੰ ਨੇ ਜੋ ਇਨਸਾਨੋਂ ਕੋ ਬਚਾਨੇ ਕੇ ਲਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਸੁਮਸੀ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਬਣਾਇਆ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜੋ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੂਰ ਸੇ ਯਹਾਂ ਆਏ ਹੈ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖਾਸ ਮਕਸਦ ਕੇ ਲਈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਜ ਵੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਭਰਪੂਰ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਹਾਂ ਸੇ ਬਰਕਤ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੀਸਸ ਖਾਲੀ ਨਾ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦਿਲ ਮੇ ਉਹਨੇ ਨੀਅਤ ਕੀ ਥੀ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੇ ਜਬ ਘਰ ਮੇ ਜਾਏਂਗੇ ਤੋ ਜੋ ਕੁਛ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਨਕੀ ਡਿਜ਼ਾਇਰ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਡਿਜ਼ਾਇਰ ਹੈ ਪਿਆਰ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਜ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਹਾਂ ਸੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੀਸਸ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੂੰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਖੜਾ ਖਟਖਟਾਤਾ ਰਹਤਾ ਹੈ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੀਸਸ ਆਜ ਵੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੂੰ ਦਿਲੋਂ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੋਂ ਪਰ ਖੜਾ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਿ ਕੋਈ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਖੋਲਤੇ ਹੈ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮਾਰੇ ਦਿਲ ਮੇ ਆਏ ਪਿਆਰ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਬਾਪ ਬੇਟਾ ਰੂਹ ਕੁਦਸ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮਾਰੇ ਦਿਲ ਮੇ ਰਹਿ ਕਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਸੰਵਾਰੇ ਪਿਆਰ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮਾਰੇ ਹਮੇ ਚਲਾਏ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਕੀ ਖਾਤਰ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਲੈ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਰੂਹੇ ਬੱਚੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਕਾਮ ਹੋ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇੱਕ ਇੱਕ ਭਾਈ ਔਰ ਬਹਿਣ ਕੇ ਲੀਏ ਜੋ ਯਹਾਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੇ ਘਰ ਮੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਜ ਬੜਾ ਮੌਜੂਜ਼ਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਨਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਮਿਰੇਕਲ ਖੁਦਾਵੰਦ ਲੈ ਕਰ ਜਾਏ ਯਹਾਂ ਸੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਜ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਿਲਕੁਲ ਬਦਲ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਚੰਦ ਲੋਕ ਵੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਤੇਰੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਬਾਰਾਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੇ ਯਿਸੂ ਨਾਮ ਮੇ ਬਦਲ ਡਾਲਾ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੀਸਸ ਆਜ ਵੀ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਯਿਸੂ ਨਾਮ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਤੀ ਹੈ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਜੀਸਸ ਕ੍ਰਾਈਸਟ ਜੀਸਸ ਆਫ ਨਾਜ਼ਰਤ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਵਰਸ਼ਿਪ ਕੇ ਲੀਏ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜ਼ਬਾਨੋਂ ਕਾ ਜ਼ਿੰਮਾ ਲੈ ਪਿਆਰੀ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਸਾਜ਼ੋਂ ਕਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਬਲੈਸ ਕਰ ਸਾਜ਼ੋਂ ਕੋ ਪਿਆਰੀ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇਰੇ ਖਾਦਮ ਕੇ ਲੀਏ ਖੁਦਾਵੰਦ ਜੋ ਵਰਸ਼ਿਪ ਕਰੇਂਗੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਔਰ ਕੁਆਇਰ ਕੇ ਲੀਏ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣੇ ਪਰੋਂ ਕੇ ਨੀਚੇ ਉਨਕੋ ਰੱਖ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੀਸਸ ਆਪਣਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਾਥ ਬੜਾ ਪਿਆਰੀ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਹ ਐਸੀ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਹੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਐਸੀ ਵਰਸ਼ਿਪ ਹੋ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਿ ਆਸਮਾਨ ਤੱਕ ਹਮਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ ਪਿਆਰੀ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਪਿਆਰੀ ਯਿਸੂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਭਾਈ ਜ਼ਿਆ ਕੇ ਲਈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣੇ ਬੰਦਾ ਕੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਔਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਔਰ ਭਾਈ ਜੇਮਸ ਕੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਤਾ ਕ੍ਰਿਸਟੋਫਰ ਕੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰਤਾ ਪੂਰੀ ਕੁਆਇਰ ਕੇ ਲਈ ਬਹਿਨੋ ਕੇ ਲਈ ਭਾਈਓ ਕੇ ਲਈ ਜੋ ਦੂਰ ਦੂਰ ਸੇ ਆਏ ਹੈ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਜ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਹ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ ਯਹਾਂ ਸੇ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਨਾ ਜਾਏ ਮਾਮੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਔਰ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇਹ ਚਸ਼ਮਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਨਕੇ ਦਿਲੋਂ ਮੇ ਲੱਗ ਜਾਏ ਔਰ ਇਹ ਚਸ਼ਮਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਔਰੋਂ ਕੋ ਵੀ ਸਹਿਰਾਬ ਕਰੇ ਔਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਇਹ ਬੀਜ ਜੋ ਆਜ ਵਚਨ ਕਾ ਲੱਗਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਪਿਆਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਫਲ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਣੇ ਇਸ ਦੁਆ ਕੋ ਸੁਣਾ ਹੈ ਔਰ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਮਿੱਠੇ ਯਿਸੂ ਨਾਸਰੀ ਨਾਮ ਮੇ ਆਮੀਨ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਆਪ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਜ ਮੌਜਾ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਮਿਰੇਕਲ ਹੋਣੇ ਵਾਲਾ ਖੁਦਾਵੰਦ ਹਮ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸੇ ਲੋਕ ਹੈ ਆਜ ਮੌਸਮ ਅੱਛਾ ਹੈ ਜ਼ਾਹਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਕਹੀਂ ਪਿਕਨਿਕ ਪੇ ਗਏ ਹੋਂਗੇ ਕੋਈ ਬਰਥਡੇ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਹੋ ਰਹੀ ਲੇਕਿਨ ਖੁਦਾ ਕੀ ਜੋ ਦੁਲਹਨ ਹੈ ਉਹ ਦੁਲਹਾ ਕੇ ਪਾਸ ਆਏਗੀ ਹੈਲੇਲੂਯਾ ਜੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੀ ਦੁਲਹਨ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਔਰ ਕੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ ਉਹ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਕੇ ਪਾਸ ਆਏਗੀ ਤੋ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਵੀ ਲੋਕ ਭੈਣ ਭਾਈ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ੀ ਹੈ ਉਨਕੇ ਲਈ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਉਨਕੋ ਵੀ ਸਿਹਤ ਔਰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ ਔਰ ਮੈਂ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਅਬ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੇ ਖਾਦਮ ਕੋ ਯਹਾਂ ਬੁਲਾਤੇ ਹੈ ਭਾਈ ਜੇਮਸ ਕੋ ਔਰ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਜਬ ਉਹ ਗਾਤੇ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਆਸਮਾਨ ਕੇ ਦਰੀਚੇ ਖੁੱਲ ਜਾਤੇ ਹੈ ਹੈਮਨਲੀ ਵੋ ਬਲੈਸਿੰਗ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਖੁਦਾਵੰਦ ਭਰਪੂਰ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਉਨਕੋ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਾ ਔਰ ਭਾਈ ਕ੍ਰਿਸਟੋਫਰ ਪਲੀਜ਼ ਆਏਸ ਔਰ ਪੂਰੀ ਕੁਆਇਰ ਕੋ ਮੈਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਤਾਲੀਆਂ ਵਜਾ ਕੇ ਹਾਂਜੀ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਯੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੈ ਜਿਸਕੋ ਗੈਰ ਜ਼ਬਾਨ ਮੇ ਇਲਾਵਾ ਬੋਲ ਸਕਤਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਕੋ ਉਠਾਏ ਕੁਛ ਸਮਾਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੇਂਗੇ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਹਾਲੇਲੂਯਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮਾਸਟਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਹੋਲੀ ਸਪਿਰਿਟ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਆਜ ਕੇ ਸਮੇਂ ਕੇ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਆਜ ਕੀ ਆਰਾਧਨਾ
आज का वचन प्रभु हर एक जीवन के लिए बन जाए. थैंक यू लॉर्ड. प्रभु दे वचन च लिखा है 119 जबूर च लिखा है, दाऊद कहता मैं 7 बार परमेश्वर की आराधना नु करदा हां. तो मेरे अजीजो आराधना दाऊद के हिरदे के उत्ते तुसी गौर करो, दाऊद के दिल के उत्ते गौर करो जिहड़ा परमेश्वर नाल जुड़िया सी. अज तुसी ते मैं परमेश्वर नाल जुड़े रहना है. हालेलुया हालेलुया. जिवें जिवें मैं जपी जावां नाम तेरा, फिर खुलदा जावे मेरे लई आसमान तेरा. जेडे कहंदे आसमान खुल जावे अपने हाथ को उठाए जोर से बोले हालेलुया हालेलुया. जिमें जिमें मैं जपी जावां नाम तेरा, फिर खुलदा जावे मेरे लई आसमान तेरा. ताली नाल जपी जावां नाम तेरा, बोलो जिमें जिमें मैं जपी जावां नाम तेरा, फिर खुलदा जावे मेरे लई आसमान तेरा, फिर खुलदा जावे मेरे लई आसमान तेरा. जिमें जिमें मैं जपी जावां नाम तेरा, जपो नाम. जिमें जिमें मैं जपी जावां नाम तेरा, फिर खुलदा जावे मेरे लई आसमान तेरा. जपी जावां नाम तेरा, जिमें जिमें मैं जपी जावां नाम तेरा, फिर खुलदा जावे. ताली के साथ हालेलुया. फिर खुलदा जावे मेरे आसमान तेरा. प्रार्थना करते हैं जब यीशु का नाम लेने तो आसमान खुल जाता. हालेलुया. तुसी अपनी प्रार्थना में कहते हो प्रभु यीशु मैं प्रार्थना करता हाँ कि आसमान खुल जाए. तो जेडे प्रार्थना करते हैं आसमान खुल जाता है. जिन्हां की प्रार्थना के शक्ति है अभिषेक है आसमान उदो खुलता. हालेलुया.
ਸਦਕੇ ਝੰਡੇ ਝੁੱਲਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਝੰਡੇ ਝੁੱਲਦੇ ਬੋਲੋ ਦਿਲ ਕਰੇ ਬਾਜੀ ਜਾਵਾਂ ਦਿਲ ਕਰੇ ਬਾਜੀ ਜਾਵਾਂ ਸੋਹਣਾ ਕਲਾਮ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਬਾਜੀ ਜਾਵਾਂ ਸੋਹਣਾ ਕਲਾਮ ਤੇਰਾ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤਾਲੀ ਨਾ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਜੱਪੀ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਤੇਰਾ ਬੋਲੀਏ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਜੱਪੀ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਤੇਰਾ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਜਪਦਿਆਂ ਜਪਦਿਆਂ ਅੱਖ ਮੇਰੀ ਜਦ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡੀ ਆਤਮਿਕ ਅੱਖਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨਾਲ ਜੁੜ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਆਤਮਾ ਹੈ ਉਹ ਸਵਰਗੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਤੁਹਾਡੀ ਆਤਮਾ ਸਵਰਗ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਲੇਕਿਨ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਆਤਮਾ ਸਵਰਗੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਸਵਰਗੀ ਭੇਤਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਤਾਲੀ ਵਜਾ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਜਦ ਜਪਦਿਆਂ ਜਪਦਿਆਂ ਅੱਖ ਮੇਰੀ ਜਦ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਅੱਖ ਮੇਰੀ ਜਦ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਰੂਹ ਮੇਰੀ ਤੇਰੇ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਜਾਵੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਜਾਵੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਜਾਵੇ ਵਾਰਸ ਤਾਂ ਪੀਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਜੇਮਸ ਤਾਂ ਪੀਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਤੈਥੋਂ ਜਾਮ ਤੇਰਾ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਅਸਮਾਨ ਤਾਲੀ ਨਾਲ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਬੋਲੀ ਅਸਮਾਨ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾ ਤਾਲੀ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ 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 ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੇਰਾ ਧੰਨਵਾਦ ਯੇਸ਼ੂ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਅਸਮਾਨ ਖੁੱਲ ਜਾਏ ਪ੍ਰਭੂ ਅੱਜ ਆਸ਼ੀਸ਼ੋ ਕੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਏ ਆਸ਼ੀਸ਼ੋ ਕੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਏ ਤੇਰੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ੋ ਕੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਏ ਅਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਫਿਰ ਖੁੱਲਦਾ ਜਾਵੇ ਮੇਰੇ ਅਸਮਾਨ ਤੇਰਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੀਏ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਪਨਾਹ ਤੇ ਮੇਰਾ ਗੜ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਪੜਿਆ ਉਹ ਮੇਰੀ ਪਨਾਹ ਤੇ ਮੇਰਾ ਗੜ ਹੈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਇੱਕ ਵਾਰ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਈਏ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਮੈਂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰੀ ਪਨਾਹ ਤੇ ਮੇਰਾ ਗੜ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਬਣਿਆ ਮੇਰਾ ਯਸੂ ਹੈ ਮੇਰੀ ਪਨਾਹ ਬਣਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ
मेरी पना जोर से मेरी पना यीशु मेरी पना यीशु मेरी पना प्रभु तो आशीष लेना चाहते हो ताली का साथ दो मिलके ओदी हजूरी दे विच लौलीन हो जाओ दिल विच मेरे ना कोई रिया डर खौफे दिल विच मेरे ना कोई रिया डर खौफे जिंदगी दे कोल हां मैं आऊ किवें मौते आऊ किवें मौते आऊ की थोड़ी बारी आऊ किवें मौते आऊ किवें मौते दिल विच मेरे ना कोई रिया डर खौफे जिंदगी दे खोलिया मैं आऊं किवें मौते आऊं किवें मौते आऊं किवें मौते मेरा हर कोई सियोगी अज ता बनया मेरा यीशु है मेरी पना बनया मेरा यीशु है मेरी पना बनया मेरा यीशु है मेरी पनाह बन जाता है भुख से दुख दूर चले जाते हाले लोहिया भुख भी ना रही कोई दुख हो गए दूर ने भुख भी ना रही कोई दुख हो गए दूर ने वारिस न माने जहे ताइयों मशहूर ने वारिस न माने जहे ताइयों मशहूर ने ओदे संता दे विच मेरा थां बनया पवित्र आत्मा हमारे बीच में है उसका सामर्थ हमारे बीच में है आपको सुने जा रहा उसका सामर्थ ओ रबा बसा कर रबा लाला बस संदेले रे बेरे बे मेरा यीशु है मेरी बना बने आ मेरा यीशु है मेरी छुपया रहना हाले लुया मैं उदी दया दे विच लुकिया रहना ताली जो उदी महिमा ली जोर ना यसु विच दिन राती छुपया मैं रहिंदा वा यसु विच दिन राती छुपया मैं रहिंदा वा उदी वड्डी आईली मैं उठदा ते बैंदा वा उदी वड्डी आईली मैं उठदा ते बैंदा वा उठ दाते बैंदा वा उठ तोड़ी वारी उठ दाते बैंदा
थैंक यू जीसस। थोड़ी आवाज आनी चाहिए है, ऊंची आवाज से और ऊंची आवाज से। थैंक यू जीसस। कितने लोग विश्वास करते हैं कि परमेश्वर साढ़े विचकार, हाथ को उठाए। हालेलुया। मेरे जीजो, वो थोड़े राहों की राखी करने वाला खुदावन है, वो थोड़े कदमों की राखी करता है, मौत की वादी विच तुहानू खिंच के बाहर ले आंदा। हालेलुया। ले जांदा विच उच्चियां सैर करौंदा ए, हिरनी दे पैरां यसू मेरे पैर बनोंदा ए। Oh,
राखी करदा बोलणगे मेरे नाल ओ मेरे कदमां दी राखी करदा ओ मेरे कदमां दी साया अपना मेरे ते धरदा साया अपना मेरे ते धरदा मेरे अंदर आत्मा दा मेरे अंदर आत्मा अभिषेक बदाए किरनी दे पैरा वागर मेरे पैर बनाए किरनी दे पैरा वागर यसु मेरे पैर बनाए Yeshua, mere ma.
ਰਾਜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਬੋਲੇ ਯੇਸ਼ੂਆ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕਦਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੇ ਐ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹਿਰਦੇ 'ਚ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਆਓ ਤਾਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰੇ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਦਾ। ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸਮਾ ਦੇ, ਅਨੇਰੇ ਭਾਸ਼ਾ ਮੈਂ ਬੋਲ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ। ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੂ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿਰਦੇ ਨੂੰ ਛੂ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਯਿਸੂ ਦਾ ਸਾਮਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਉਸਕੋ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ, ਉਸਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਕੋ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੇ। एक हाथ अपना स्वर्ग की ओर उठाएं, एक दिल पर रखें और लास्ट बार ऊंची आवाज से कहें यीशुआ, यीशुआ। तुम्हारी आवाज आनी चाहिए है यीशुआ। एक बार रोकर हृदय की गहराई से कहिए यीशुआ, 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 मेरे मन में भाई क्रिस्टोफर और सारी टीम के लिए जो बैट फोर से तशरीफ लाए हैं, खुदावन बड़ी बरकत दे। भाई शंगी, आप बड़ी काविश करते हैं, कोशिश करके और इतना सफ़र करके आते हैं खुदावन के काम के लिए, खुदावन यीशु मसीह के नाम को ऊंचा करने के लिए। किसी इंसान का नहीं, मेरा नहीं या किसी और का नहीं, लेकिन खुदावन यीशु मसीह का नाम जब लोगों के घरों तक जाता है, अजीज बहनों भाइयों, लोग मामूर हो जाते हैं, चश्मा फूटता है और फिर पूरी दुनिया को सैराब करता है। तो आइए हम दुआ करें खुदावंद के कलाम के लिए। सिस्टर नसीन को मैं कहूँगा कि वो आगे आ जाएं ताकि हम उस वर्द को, उस आयत को पढ़ सकें खुदावंद के कलाम में से। के कलाम में से पढ़ेंगे खरूज उसका 12 बाब उसकी पहली 15 आयत में यूँ लिखा है, फिर खुदावंद ने मुल्के मिस्र में मूसा और हारून से कहा कि यह महीना तुम्हारे लिए महीनों का शुरू और साल का पहला महीना हो। बस इसराइलों की सारी जमात से यह कह दो कि इसी महीने के 10वें दिन हर शख्स अपनी अबाई ख़ानदान के मुताबिक घर पीछे एक बकरा ले, और अगर किसी के घराने में भरा खाने के लिए आदमी कम हो तो वो और उसका हमसाया जो उसके घर के बराबर रहता हो दोनों मिलकर नफरी के शुमार के मुताबिक एक बरा ले रखें। तुम हर एक आदमी के खाने के मकदार के मुताबिक बरा का हिसाब लगाना। तुम्हारा बड़ा बेऐब और यकसाला नार हो, ऐसा बच्चा या तो भेड़ों में से चुनकर लेना या बकरियों में से, और तुम उसे इस महीने की 14वीं तक रख छोड़ना, और इसराइलों के कबीले की सारी जमात शाम को उसे ज़बह करे, और थोड़ा सा खून लेकर जिन घरों में वो उसे खाएं उनके दरवाज़ों के दोनों बाजुओं और ऊपर की चौखट पर लगा दें, और वह उसके गोश्त को इसी रात आग में भून कर बेखमीरी रोटी और कड़वे साग पात के साथ खा लें। उसे कच्चा या पानी में भाल कर हरगज़ ना खाना, बल्कि उसे उसको सर और पाँव और अंदरूनी अज़ा समेत आग पर भून कर खाना, और उसमें से कुछ भी सुबह तक बाकी न छोड़ना, और अगर कुछ उसमें से सुबह तक बाकी रह जाए
तो उसे आग में जला देना और तुम उसे इस तरह खाना अपनी कमर बांधे और अपनी जूतियां पांव में पहने और अपनी लाठी हाथ में लिए हुए तुम उसे जल्दी जल्दी खाना क्योंकि ये फसा खुदावंद की है इसलिए कि मैं उस रात मुल्क मिस्र में से होकर गुजरूंगा और इंसान और हवान के सब पहलौठों को जो मुल्क मिस्र में है मारूंगा और मिस्र के सब देवताओं को भी सजा दूंगा मैं खुदावंद हूँ और जिन घरों में तुम हो उन पर वो तुम्हारी खून तुम्हारी तरफ से निशान ठहरेगा और मैं उस खून को देकर तुमको छोड़ता जाऊंगा और जब मैं मिस्रियों को मारूंगा तो वो बात तुम्हारे पास फटकने की भी नहीं कि तुमको हलाक करे और वो दिन तुम्हारे लिए एक यादगार होगा और तुम उसको खुदावंद की ईद का दिन समझकर मानना तुम उसे हमेशा की रस्म करके उस दिन को नस्ल दर नस्ल ईद का दिन मानना 7 दिन तक तुम बेखमीरी रोटी खाना और पहले ही दिन से खमीर अपने घर से बाहर कर देना इसलिए कि जो कोई पहले दिन से 7वें दिन तक बेखमीरी रोटी खाए वो शख्स इसराइल में से काट डाला जाएगा सेकंड रीडिंग अब्रानियों उसका नाम बाप उसकी 12 और 13 और बकरों और बछड़ों का खून लेकर नहीं बल्कि अपना ही खून लेकर पाक मकान में एक ही बार दाखिल हो गया और अब्दी खलासी कराई क्योंकि जब बकरों और बैलों के खून और गाय की राख नापाकों पर छिड़के जाने से ज़ाहरी पाकीज़गी हासिल होती है खुदावंद के पाक कलाम पढ़े सुने जान पर खुदावंद की बरकत हो आमीन सिस्टर ने पढ़िया ओल्ड टेस्टमेंट चो और इब्रानी चो खुदावंद सब नु बरकत दे असी दावत देने हैं पास्टर मिजराब साहब नु कि वो तशीफ लियान असी खुदावंद यीशु खादम दे लई असी तालियां मार रहे हैं ताकि खुदावंद दा खादम हाँ जी थैंक यू जी मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी वाइफ का कि उन्होंने कलाम मुकद्दस में से तिलावतें आपके हुज़ूर में पढ़ी हमने पुराने अहदनामे में से और नए अहदनामे में से 2 तिलावतें की गई मैं आपके लिए सबसे पहले जो मेरा सब्जेक्ट है वो खून है द प्रीशियस ब्लड ऑफ क्राइस्ट यीशु मसीह का कीमती खून खून जो है वो पुराने अहदनामे में बड़ी अहमियत का हासिल रहा है खून को अब्रानी ज़बान में दासर और यूनानी ज़बान में हेमा कहा जाता था पाक कलाम में लफ्ज़ खून और लहू 400 मर्तबा बयान किया गया है यहूदियों की कुर्बानियाँ जहाँ खरूज की किताब अहबार की किताब इसमें 80 मर्तबा लफ्ज़ खून जो है वो बयान किया गया इसके साथ ईद फसा बेखमीरी रोटी और ईद फितर ये दोनों एक ही ईद थी एक ही ईद का नाम था ये साल के पहले महीने यहूदियों के कैलेंडर के मुताबिक जो यहूदियों का पहला महीना निसान था उसकी 14वीं तारीख को मनाई जाती थी और इंग्लिश कैलेंडर के मुताबिक ये अप्रैल की 14वीं तारीख है इस ईद में तमाम यहूदी जो थे मर्द वो शामिल हुआ करते थे शर्त ये थी कि उनकी तंदुरुस्ती जिस्मानी तौर पर बहुत लाजमी थी कि वो जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त हों इसके साथ मैं आपको ये बयान करना चाहता हूँ ये बताना चाहता हूँ कि खुदावंद ने शरीयत में जानवरों को ज़बह करने के बारे में भी बताया और यहूदियों को ख़ास तौर पर ये तनकीद की गई कि तुम शरीयत के मुताबिक जानवरों को ज़बह करना तारीख़ ये गवाह है कि यहूदी आम कसाईयों से जो है वो गोश्त नहीं खरीदते थे उनके अपने ही कसाई थे जो जानवर को शरीयत के मुताबिक ज़बह करते थे
कैसे ज़बाह करते थे, वो उनकी गर्दन उनकी शाराख को काटते थे ताकि सारा खून जानवर से निकल आए। खुदावन ने यहूदियों को कहा था कि ये सख्त मना है कि तुम खून को गोश्त के साथ मत खाना, क्योंकि खून पाक है। एबार की किताब उसका 3 बाप उसकी 17वीं आयत में, एबार की किताब उसका 7 बाप उसकी 26वीं आयत में लिखा है, नो मैटर वेयर द इज़राइलाइट लिव दे मस्ट नेवर यूज द ब्लड ऑफ बर्ड्स और एनिमल्स फॉर फूड। खुदावन ने यहूदियों से कहा कि जो कोई इस हुक्म को तोड़ेगा उसकी सजा मौत होगी। क्या जी? कि तुम खून को गोश्त के साथ मत खाना और ना सिर्फ यहूदियों को बल्कि यहूदियों के दरमियान बहुत अभाष करने वाले हर कौम जो उनके दरमियान में थी उनके लिए वाजिब था कि खून गोश्त के साथ मत खाया जाए। ब्लड इज होली, खून पाक है। खून पाक है। अभी जो हमने हवाला पढ़ा खुरूज की किताब में, यहां पर लिखा है कि खुदावन ने मूसा को बुलाया और मूसा को यह कहा कि तू मेरी कौम को यह कह कि अपने लिए एक बड़ा बेऐब बड़ा लें और उसे 14वीं तिथि तक अपने घर में रख छोड़ें और तुम पहले महीने की ईद में फसा की ईद बेखमीरी रोटी 7 दिन तक 7 पात और कड़वे धानों के साथ खाना और 14वीं तिथि के बाद उस बड़े को ज़बह करना। खुदावन ने यह भी बताया कि तुम जब उस बड़े को ज़बह करो अगर तुम्हारे घर में मर्द और बच्चों की और औरतों की तादाद कम हो तो तुम अपने पड़ोसियों को दावत दो इस फसा में ताकि तुम मिलकर उस बड़े का सारा गोश्त खाओ। लेकिन इस फसा के पीछे क्या था? कफारा, खून, कुर्बानी। तुम उस बड़े को कुर्बान करना, ज़बह करना और उसका कुछ खून लेकर अपने दरवाजों के चौखट पर लगाना, दाएं लगाना, बाएं लगाना और ऊपर लगाना। अगर तुम ना लगाओगे तो इसकी सजा क्या है कि जब मौत का फरिश्ता वहां से गुजरेगा तो तुम्हारे पलौठों को मिस्रियों के पलौठों के साथ मार देगा। डर, खौफ, एक तरफ डर और खौफ और दूसरी तरफ जश्न, आजादी का मनाया जा रहा है, फसा खाई जा रही है। और यहूदियों ने बनी इसराइल ने ऐसा ही किया, उन्होंने बड़ा को ज़बह किया, उसको उसका गोश्त आग में भून कर खाना का हुक्म था और उसके खून को अपने दरवाजों पर लगाया ताकि जब मौत का फरिश्ता वहां से गुजरे तो उनके घरों को छोड़ते हुए मिस्री के घरों की औलाद को पलौठों को मारता चला जाए। और जब खुदा उनका फरिश्ता उस रात गुजरा तो फिरौन ने यह हुक्म दे दिया कि तू अपनी कौम को, आए मूसा, अपनी कौम को लेकर मेरे मुल्क से चला जा। क-
कुर्बानी के खून से तहारत खता और जुर्म की कुर्बानी के गुनाहों की कुर्बानी माफ होती थी। खुदावंद ने क्या कहा, यहोवा ने क्या कहा कि ये दिन मेरे और तुम्हारे दरमियान एक अहद का निशान है। तुम मेरे हजूर इस ईद को नस्ल दाल नस्ल मनाते रहना। खून से हैकल को पाक किया जाता था, कुर्बानी के खून से। हम जानते हैं कि हैकल के तीन मुकद्दस मकाम थे, पहला सहन और दूसरा मकान पाक और तीसरा मकान पाक त्रिन मकान, जहां पर अहद का संदूक रखा हुआ था। जब कुर्बानी होती थी, ये साल में एक बार कुर्बानी किया करते थे यहूदी, जब कुर्बानी होती थी तो खून से मजबा को पाक किया जाता था, काहिन के लबास को पाक किया जाता था, पाक मकान को पाक किया जाता था, पाक त्रिन मकाम जहां पर पर्दा था उसके पीछे अहद का संदूक था, उसके ऊपर भी जाकर खून छिड़का जाता था, उसके ऊपर क्रौबी बने थे, उन फरिश्तों के ऊपर भी, क्रौबियों के ऊपर भी खून छिड़का जाता था, उन्हें पाक किया जाता था, क्योंकि एक अहद था कि खून जो है वो भाई गुलामी से निजात हासिल होती है। खून के बगैर गुलामी से रहाई नामुमकिन थी, कुर्बानी से मुक्ति मिलना नामुमकिन था। मैं जब कंपैरेटिव रिलीजन्स की स्टडी कर रहा था अपने बाइबल कॉलेज में, तो वहां पर ताओइज्म में कुर्बानी का तरीका कार किया था कि वो कबूतरों को लेते थे और अपने मंदिरों में जाते थे और उनको बांधते थे, उनके परों को, उनकी टांगों को बांधते थे और खड़े होकर उनको फेंकते थे। अगर कबूतर गर्दन की तरफ गिर जाता तो उसकी गर्दन टूट जाती, कबूतर जो है उसकी जान निकल जाती। तो उनके ईमान के मुताबिक उनका किया था, क्योंकि गुलामी से उनके गुनाहों से उनकी रहाई मिल जाती थी। लेकिन अगर वो गर्दन ना टूटती, वो कबूतर गर्दन के पार ना गिरता, तो उस कुर्बानी को कई बार दोहराते थे। लेकिन शरीयत ने हमें क्या बताया कि उसे तू ज़बह करना और उसके खून से तू पाक करना, कौम को पाक करना, हैकल को पाक करना। मेरे अजीजों, मेरे बहनों और भाइयों, कुर्बानी अजल से ही खुदावन ने कायम कर दी थी। कुर्बानी के बगैर गुनाहों से मुक्ति मिलना नामुमकिन था, नई जिंदगी मिलनी नामुमकिन थी, नजात मिलनी नामुमकिन थी। लिखा है कलाम मुकद्दस में, खुदावन ने एक मंसूबे के मुताबिक यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा। अब्रानियों 9 उसकी 11-13 आयत लिखा है कि जमीनी हैकल, मैं सारे हवाला आपके सामने नहीं पढ़ूंगा क्योंकि टाइम बहुत कम है। लिखा है कि जमीनी हैकल आसमानी हैकल का अक्स था, एक हैकल आसमान पर है और दूसरी जमीन पर बनाई गई, और जो जमीन पर थी वो आसमान का अक्स थी, वैसे ही जैसे जमीन पर बनेगी वैसे ही आसमान पर थी। और आसमान की हैकल में जानवरों का खून नहीं ले जाया जा सकता था, भेड़ों बकरियों गाय बैलों का खून वहां पर नहीं ले जाया जा सकता था।
उस हैकल को यीशु मसीह ने अपने खून से पाक किया और धो ढाला। अपने किताब में लिखा कि यीशु मसीह अपना खून लेकर आसमानी हैकल में दाखिल हुआ। यीशु मसीह जब जमीन पर था तो शिक्षकों ने पूछा कि ईदे फसा है, हम तेरे लिए कैसे मनाएं, इसे हम क्या करें। मरकस की अंजील 15 बाप और 1 से लेकर 15 आयत में लिखा है कि यीशु मसीह ने जैसा जैसा उन्हें कहा कि तुम एक शख्स को मिलना और उसे कहना कि हमारा उस्ताद ईदे फसा मनाना चाहता है। ईदे फसा क्या थी जी? बेखमीरी रोटियों की ईद। यीशु मसीह ने ईदे फसा मनाई। तारीख के मुताबिक यहूदियों का पहला महीना निसान, यीशु मसीह ने फसा को मनाया 14वीं तारीख को। उसके बाद यीशु मसीह को पकड़वाया गया। फकीहों फरीसियों ने उसे पिलातुस की अदालत में जाहिर किया। और जब यीशु मसीह को जाहिर किया गया तो तारीख ये गवाह है कि ईद पर एक कैदी को छोड़ दिया जाता था। और जब पेंतुस पिलातुस ने यहूदियों से पूछा कि क्या तुम्हारे लिए मैं यहूदियों के बादशाह को यीशु नासरी को छोड़ दूं, तो किताबे मुकद्दस में लिखा है कि उन्होंने इनकार किया। उन्होंने कहा नहीं, तू हमारी खातिर बराप्पा को छोड़ दे और यीशु को सलीब दे। क्योंकि पेंतुस पिलातुस जानता था कि फकीह और फरीसियों ने यीशु मसीह को एक सोची समझी चाल के मुताबिक इसको फंसाया है, वो इसको मारना चाहते हैं। यीशु मसीह हमारे लिए हाई प्रीस्ट, सरदार कहन बनकर जाहिर हुआ। यीशु मसीह को मौत की सजा का हुक्म सुना दिया गया। जब यीशु मसीह को ले जाया गया, यीशु मसीह को कुर्बान किया गया, तो मेरे अजीजों, मेरे बहनों और भाइयों, तारीख ये गवाह है कि 15वीं तारीख को, निसान की 15वीं तारीख को लिखा कि 14वीं तारीख तक तू बर्रे को अपने सहन में रख छोड़ना और 15वीं तारीख को तुझको जबा करना। तारीख ये गवाह है कि यीशु मसीह को जब सलीब पर कुर्बान किया गया, यीशु मसीह का जब खून बहाया गया, तो लिखा है कि पूरे मुल्क में अंधेरा छा गया था। उधर हैकल में तारीख के मुताबिक बर्रे की कुर्बानी की तैयारी की जा रही थी, बर्रे को कुर्बान किया जा रहा था। जब यीशु मसीह ने पुकार कर कहा कि मैं अपनी जान तेरे हाथों में सौंपता हूं, तो पूरे मुल्क में अंधेरा छा गया और लिखा कि हैकल का पर्दा ऊपर से लेकर नीचे तक फट गया। और यह भी हो सकता है कि जब सरदार काहन बर्रे को जबा करने वाले होंगे, उसके गर्दन पर छुरी रखी होगी, तो उस आवाज से, उस दहशत से, उस अंधेरे की दहशत से वो डर गया होगा और बर्रा उनसे छूट गया होगा। क्योंकि तरीके कहती है कि उस वक्त उस बर्रे को भी जबा किया जाना था जब यीशु को जबा किया गया। अगर यीशु कुर्बान ना होता तो मेरी और आपकी रहाई नामुमकिन थी। यीशु मसीह सरदार काहिन बनकर अपना खून लेकर आसमानी हैकल में चला गया। यीशु मसीह के खून से हमें रहाई मिली है, नई जिंदगी मिली है। आज यीशु का खून आपकी औलाद के लिए भाई से बरकत आपके घर में पहुंच चुका है। अगर आप चाहते हैं कि औलाद बरकत पाए तो यीशु का खून लीजिए, क्योंकि खून से जिंदगी मिलती है। यीशु ने अपना खून हमारे लिए, हमारे गुनाहों के लिए कुर्बान कर दिया।
खुदा ने अपना प्रेशियस सन हमारे लिए कुर्बान कर दिया, अपना पहलौठा बेटा हमारे लिए कुर्बान कर दिया ताकि हम जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। अगर आपने पहले कभी यीशु का खून लिया और फिर आप अपने रास्ते से भटक गए, अपने यीशु को अपना शख्सी नजातदहिंदा कबूल किया, फिर आप अपनी मंजिल से भटक गए, मुसीबतों से भटक गए, तो आज फिर आपके लिए मौका है कि आप यीशु मसीह को कबूल कीजिए। यीशु की जय हो कि यीशु आपके घरों में मौजूद है। आप यीशु को कबूल कीजिए और कसरत से जिंदगी पाएं, हमेशा की जिंदगी पाएं और खुदावन यीशु मसीह के बेटे और बेटियां कहलाएं। खुदावन आप सबको इस कलाम के वसीले से बरकत दे, आमीन। मैंने एक जगह पे कलाम किया, तालियां बजी, मैंने नहीं बोला। पाकिस्तान में कलाम किया एटर्नल लाइफ की मिनिस्ट्री में, तो बहुत लोगों ने तालियां बजाई, मैंने नहीं बोला, लेकिन आपने तालियां बजाई। दिस इज द साइन द होली स्पिरिट के खुदा का पाक रूह इस जगह पर मौजूद है, आमीन। यकीन है कि तुसी बरकत पाई होगी कि खून बहाए बगैर मुक्ति नहीं, निजात नहीं है। हालेलुया। और ये मसीहा नू ये परमेश्वर ने दिता है कि कोई ऐसी जगह नहीं या कोई ऐसा तरीका नहीं जिदे नाल मुक्ति है पर यीशु मसीह दे खून दे नाल। अजीजो भैनो भाइयो, आइए अज उस कुरबानी जड़ी फसा मनाई गई है, खुदा भी यीशु मसीह उस ज़ियाफत दे जड़ा उन्होंने टेबल और जड़ा मेज़ उन्होंने बिछाया परमेश्वर ने कि आओ, दावत दिती, कहते आओ इस टेबल तो इस जड़ी मैं फसा ये जड़ा ज़ियाफत है ये जड़ी मैं दावत दिती है उदे चो खाओ, मेरे जिसम चो ते मेरे खून दे विचो पियो। आइए अजीज भैनों भाइयों, मैं भाई ज़िया से दरख्वास्त करता हूँ कि यहाँ तशरीफ लाएँ और उस हवाले को पढ़ते हैं जहाँ ये इशायर बानी यानी पाक इशा है, ये जो खून और खुदावंद यीशु मसीह के खून में शरीक होना और खुदावंद की कुर्बानी उसके जिस्म के उसमें से खाना, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है अजीज़ भानो भाइयों, क्योंकि यही हमारा निशान है, यीशु मसीह का यही निशान है खून और वो कुर्बानी और सलीब। आइए हम पढ़ते हैं भाई, आए। थैंक यू लॉर्ड। खुदा के पाक कलाम में से पहला करिन्थियों 11 बाब उसकी 22-23 आयत से हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, क्योंकि ये बात मुझे खुदावन से पहुंची और मैंने तुमको भी पहुंचा दी कि खुदावन यीशु ने जिस रात वो पकड़वाया गया रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और कहा, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए है, मेरी यादगारी के वास्ते यही किया करो। इसी तरह उसने खाने के बाद प्याला भी लिया और कहा, ये प्याला मेरे खून में नया अहद है, जब कभी पियो मेरी यादगिरी के लिए यही किया करो, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस प्याले में से पीते हो तो खुदावंद की मौत का इजहार करते हो जब तक वो ना आए। इस वास्ते जो कोई नामनासिब तौर पर खुदावंद की रोटी खाए या उसके प्याले में से पिए वो खुदावन के बदन और खून के बारे में कसूरवार होगा। पस आदमी अपने आप को आजमा ले और उसी तरह उस रोटी में से खाए और उस प्याले में से पिए, क्योंकि जो खाते पीते वक्त खुदावन के बदन को ना पहचाने वो इस खाने पीने से सजा पाएगा। खुदावन के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। सब तरीके से कोई इस रोटी में से, इस बदन में से ना खाए और ना खून पिए। इसलिए मैं आप सबको आंखें बंद करने के लिए कहता हूँ, बाउ योर हेड प्लीज, और
अपने लिए फॉरगिवनेस के लिए अपनी उस कोई भी आपके अंदर कोई कमी है तो खुदावंद के सामने मैं आपको देता एक मिनट दो मिनट ले लें ताकि इसमें शरीक होने से पहले खुदा कहता है कि हम तौबा कर लें, अपने दिल को साफ कर लें। हमारे दिल में जो भी कमी है प्लीज़ अपने दिल में सोचें, अगर मुझ में कोई कमी है तो मैं इसमें शरीक ना हूँ, अगर मैं इसमें शरीक होना चाहता हूँ, क्योंकि इसमें ज़िंदगी है, इसमें शरीक आपको होना ही है अजीज़ भानो भाइयों, क्योंकि इसके बगैर ज़िंदगी नहीं है, इसके बगैर हम खुदावंद को मिल नहीं सकते। खुदावंद यीशु मसीह के खून बहाने से ही हमें निजात मिली है। अगर इस खून में हम शरीक नहीं होते, अगर इस अहद में हम शरीक नहीं होते तो हमें निजात मिल नहीं सकती। अजीज भानों भाइयों, खुदावंद के सामने झुकें, खुदावंद यीशु मसीह के पास आएँ, उसके तख्त के सामने जाकर कहें, खुदावंद यीशु मसीह मैं अपनी पुरानी गलतियों से जो पीछे मैंने किया मुझे माफ़ी दे दे प्यार खुदा, मैं तेरी इस ज़ियाफ़त में शरीक होना चाहता हूँ खुदावंद, मैं इस दावत में जो तूने मेरे लिए दी है और उस कुर्बानी के लिए जिसके वसीले से निजात है उसमें मैं शरीक होना चाहता हूँ खुदावंद, मैं तेरे पास आना चाहता हूँ। हालेलुया खुदावंद, रहम कर प्यार खुदा अपने बेटे और बेटियों प्यार खुदा, अपने दिलों को जाँचें, अपने दिलों को अपने दिलों की अदालत करें। आज हमारे पास वक्त है, हम इसलिए कहते हैं कि हम यहाँ सारे ईमानदार बैठे हुए हैं, अगर कोई समझता है कि मैं इसको नहीं ले सकता तो वो ना भी ले तो कोई मजायका नहीं, इसमें अच्छाई है, लेकिन अगर वो आना चाहता है तो अज़ीज़ भानो भाई अपने दिल को तैयार करें। और मैं पूरा यकीन है, मैंने पूरा यकीन है कि सारे लोग खुदावंद के काम करना चाहते हैं, इस निजात के पैगाम दुनिया तक लैके जाना चाहते हैं, ये मुक्ति दे जो वरदान है, ये मुक्ति खुदावंद यीशु मसीह के खून च है, इनू पूरी दुनिया च लैके जाना चाहते हैं ताकि रूह बचन, लोग तौबा करन और खुदावंद यीशु मसीह को लान। आइए अजीज़ भैनों भाइयों, तशरीफ लाएं, अगे आ जाओ, खुदावंद दी ज़ियाफ़त, खुदावंद दा टेबल सजा होया, परमेश्वर कहता कि आओ मेरे बदन चो खाओ, आओ मेरा जड़ा खून है उदे चो पियो ताकि थानू जिंदगी मिले। अजीज़ भैनों भाइयों, जड़ा जड़ा आना चाहता अगे तशरीफ लाए, असी इत्थे थानू सर्व करांगे उस बदन चो जड़ा पाक है। परमेश्वर कहता कि मैं पाक हाँ, तुसी भी पाक बनो। अजीज़ भैनों भाइयों, तुसी पाक हो के इत्थे आओ ताकि साड़ी कोई गलती साडे जिहड़े गुनाह ने असी पाक चीज़ नूं खा के पाक इशा लैण लई असी अंदरों पाक ना होइए। अजीज़ भैनों भाइयों, आओ यीशु मसीह दे नाम दे विच। Oh,
साथ गा सकते हैं वो मेरा मसीहा है हर जख्म जो उसका अजीज भानों भाइयों, हम पुरानी चीज़ें जाती रहीं, देखो वो सब नई हो गई। हमारा जिस्म, हमारी अकल, हमारी सोच खुदावंद जो कहता है बाइबल मुकद्दस के मुताबिक होनी चाहिए। हमें तब्दील होकर यहाँ से जब हम निकलेंगे, लोग आपके चेहरों को देखेंगे, आपके चेहरों पर खुदावंद यीशु मसीह का नूर होगा। हालेलुया, आप पवित्र आत्मा से भरकर जा रहे हैं, पवित्र आत्मा का पहरा आपके साथ होगा, चारों तरफ आपके बातन में, आपके दिल में, आपके ऊपर चारों तरफ प्रोटेक्शन करने के लिए खुदावंद का रूहुल कुद्दस आपके साथ है। अजीज बहन भाइयों, आइए हम गीत गाते हैं। एक सफलता दी चाबी है, कुंजी है, सक्सेस दी की है। जे मेरे जीजो तुहाडे मेरे जीवन च प्रार्थना है तां वचन च लिखिया जो काम मनुखां तो नहीं हो सकता वो परमेश्वर कर सकदा। हाथ उठा के बोलो हालेलुया। आवेगा खुदा दूर जावे ना खुदा तू करी जा दुआ तू करी जा दुआ। आज मैं एक गल दसना चाहना, जिन्हें लोग प्रार्थना करते हैं मेरे जीजो, कुछ इतने एक दो लोग है जिन्हों का दिल रो रहा है, पुब्बा मार मार के रोनू दिल करता है,
होली स्पिरिट ने तुहानू छू लिया, हालेलुया, पवित्र आत्मा ने तुहानू अंदरों छू लिया है। सो जिहड़े लोग प्रार्थना करदे ने परमेश्वर उहनां दे जीवन च बहुत वड्डे वड्डे कम्मां नू करदा है। तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, आवेगा खुदा दूर जावे ना खुदा, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, नेड़े आवेगा खुदा दूर जावे ना खुदा, तू करी जादुआ, करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी पिछे पिछे बोल सकते हो, जो चीरां तो बंद पाए तेरे सब दरवाजे खुल जाने, सब दरवाजे थोड़ी बारी, सब दरवाजे ओ सांभ सांभ के रखदा है, जो तेरे हंजू डुल जाने, तेरे हंजू डुल जाने, तेरे हंजू डुल जाने, यरी हो दिया दीवारां नू, यरी हो दिया दीवारां नू देवेगा गिरा, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, बोलिए तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, चोरावा कढ दाए सागर चोरावा, बोलिए कमजोर मार दे योदियान, ओ ऐसी शक्ति भर दाए, ऐसी शक्ति भर दाए, ऐसी शक्ति भर दाए, सुक्कियां हड्डियां उत्ते भी, सुक्कियां हड्डियां उत्ते भी ओ देवे मास चढ़ा, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ। प्रभु ने हिजकीएल नु आख्या, कहिंदा तू सुक्कियां हड्डियां ते अगम वा कर, वो कहिंदा मैनू नहीं लगता भी इन्हां ते मास आएगा, प्रभु कहिंदा तू अगम वा कर, हालेलुया, इन्हां ते मैं मास आपे लै आवांगा, हालेलुया, हाथ उठा के बोल दो हालेलुया। प्रार्थना में इतनी शक्ति है, कोई भी काम परमेश्वर लिए औखा नहीं है। लूका 1:37 च लिखा, परमेश्वर का वचन प्रभाव रहत नहीं है, हालेलुया। अज परमेश्वर का वचन तुसी सुनिया है, ये प्रभावशाली है, तुहाडे जीवन च अज तो काम शुरू हो गया है। तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, तू करी जादुआ, we
ਅਯੂਬ ਦੇ ਖਤ ਚ ਲਿਖਿਆ ਜਦ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਹੈ ਜਦ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪਵਿੱਤਰਤਾਈ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਪੱਥਰਾਂ ਤੋਂ ਤੇਲ ਕੱਢਣ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਰੱਖਦਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਉਹ ਪੱਥਰਾਂ ਚੋਂ ਵੀ ਤੇਲ ਕੱਢਣ ਵਾਲਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਆਪਣਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਪੱਥਰਾਂ ਚੋਂ ਤੇਲ ਨੂੰ ਕੱਢਦਾ ਏ ਪੱਥਰਾਂ ਚੋਂ ਤੇਲ ਨੂੰ ਕੱਢਦਾ ਏ ਪੱਥਰਾਂ ਚੋਂ ਤੇਲ ਨੂੰ ਕੱਢਦਾ ਏ ਸੁੱਕਿਆਂ ਖੂਹਾਂ ਚੋਂ ਪਾਣੀ ਨਿਕਲੇ ਕਾਮੇ ਅਨੋਖੇ ਕਰਦਾ ਏ ਕਾਮੇ ਅਨੋਖੇ ਕਰਦਾ ਏ ਕਾਮੇ ਅਨੋਖੇ ਕਰਦਾ ਏ ਸੁੱਕੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਹ ਦੇਵੇ ਮਾਸ ਚੜਾ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਬੋਲੀਏ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਬੋਲੀਏ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਤੂੰ ਕਰੀ ਜਾਦਵਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਦਾਸ ਬ੍ਰਦਰ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਗਲੋਰੀ ਟੀਵੀ ਦਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਬ੍ਰਦਰ ਐਂਡੀ ਤਬਲੇ 'ਤੇ ਔਰ ਅੰਕਲ ਸ਼ੈਂਗੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਤਾਲੀਆਂ ਵਜਾਓ ਪਲੇ ਕੀਤਾ ਬ੍ਰਦਰ ਕ੍ਰਿਸ ਔਰ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਤਾਇਤ ਨਾਲ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਗੋਡ ਬਲੈਸ ਆਮੇਨ ਔਰ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਜੇਮ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਦੁਆਵਾਂ 'ਚ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਿਸ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਹੋਣ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖੁਦਾਮ ਦੀ ਤਮਜੀਦ ਭਾਈ ਜੇਮ ਨੇ ਅੱਜ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬਲਕਿ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਖਾਦਮ ਨੇ ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਬੜੇ ਲੋਕ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਫਿਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸੋਰੀ ਟੂ ਸੇ ਰੰਗ ਸ਼ੱਕ ਲਾ ਕੇ ਵੀ ਫਿਰਦੇ ਰਹੀਏ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਲੱਗੀਏ ਲੇਕਿਨ ਅੰਦਰੋਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਈ ਲੋਕ ਭੈਣ ਭਾਈ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਵੀ ਅੱਛੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਬਾਈਬਲ ਦੀਆਂ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਈਮਾਨ ਦੀਆਂ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਟੁੱਟੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਲਈ ਲਿਆਉਂਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦਾ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਹਕੀਮਾਂ ਦਾ ਹਕੀਮ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੂੰ ਕਈ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਤਖ਼ਤ ਕੋਲ ਲੈ ਚੱਲਣਾ ਉਹੀ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆਓ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਤਖ਼ਤ ਕੋਲ ਚੱਲੀਏ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਭੈਣੋ ਭਾਈਓ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹਦਾ ਦਿਲ ਟੁੱਟਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਮਾਨਦਾਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਇਹ ਕਦੀ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹਾ ਹਾਂ ਕਿ ਭੈਣ ਜੀ ਭਾਈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖੋ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਬੜੀ ਦੂਰੋਂ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਵੀਜ਼ੇ ਵੂਜ਼ੇ ਲਵਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਰੋਟੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਖਾਣਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬੱਚੇ ਹੈ ਨੇ ਗੱਡੀਆਂ ਸਭ ਕਹੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਬਦਰੂਆਂ ਬਦਰੂਆਂ ਦਾ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਨਾਲੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਣਾ ਬੜਾ ਵੀਜ਼ਾ ਲਵਾਉਣਾ ਬਦਰੂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇੱਥੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵੀਜ਼ੇ ਲਾਤੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਭੈਣੋ ਪਾਇਓ ਸਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖੀਏ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਰੀਏ ਆਓ ਜਿਹਨੇ ਜੋੜਾ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦਾ ਭਾਈ ਜੇਮਸ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਟੁੱਟੇ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ
ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ, ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਇੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ 'ਚੋਂ ਲੰਘ ਕੇ ਤਾਂ ਵੀ ਇਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਚਰਚਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਕੰਮ ਦੇ ਲਈ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਨੇ। ਅਜ਼ੀਜ਼ ਭੈਣੋ ਭਾਈਓ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਅਗਰ ਅੱਜ ਬਰਕਤ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇਹ ਬਰਕਤ ਮੰਗੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈਏ, ਰੂਹਾਂ ਬਚਾਈਏ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਮੰਗੋ ਕਿ ਖੁਦਾ ਵੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾਓ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਜਾਓ, ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ, ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਫੈਲਾਓ, ਬਾਪ ਬੇਟੇ ਔਰ ਰੂਹ ਕੁਦਸ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਬਪਤਿਸਮਾ ਦਿਓ। ਔਰ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਹੋ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾ ਸਮਝੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਫ਼ਰ 'ਤੇ ਜਾਓਗੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਡਰਾਈਵ ਕਰਕੇ ਜਾਓ, ਵਾਈਫ ਹਸਬੈਂਡ ਡਰਾਈਵ ਕਰਕੇ ਜਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ, ਚੂੰਕਿ ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਖਾਦਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਬਾਈਬਲ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਚਨ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਈਬਲ 'ਚੋਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜਮਾ ਹੋਗੇ ਮੈਂ ਹੂੰ ਕਿਤਨਾ ਹਸੀਨ ਕਿਸਕਾ ਬਨੇ ਹੈ ਮਾਲੀ ਵੋ ਕਲੀਆਂ ਲਗੇ ਖਿਲਨੇ ਜਹਾਂ ਦੋ ਯਾ ਤੀਨ ਜਮਾ ਹੋਗੇ ਮੈਂ ਹੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਉਨਮੇ ਜਹਾਂ ਦੋ ਯਾ ਤੀਨ ਜਮਾ ਹਸੀਨ ਵਾਦਾ ਕੀਆ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਕਿਤਨਾ ਹਸੀਨ ਵਾਦਾ ਕੀਆ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਜਹਾਂ ਦੋ ਯਾ ਤੀਨ ਜਮਾ ਹੋਗੇ ਮੈਂ ਹੂੰ ਜਿਸਕੀ ਕਰੇ ਤੰਜੀ ਰੂਹ ਕੇ ਸ਼ੋਲੇ ਬਰਸੇ ਜਬ ਬਦਨ ਲਗੇ ਜਲਨੇ ਰੂਹ ਕੇ ਸ਼ੋਲੇ ਬਰਸੇ ਜਬ ਬਦਨ ਲਗੇ ਜਲਨੇ ਜਹਾਂ ਦੋ ਯਾ ਤੀਨ ਜਮਾ ਹਸੀਨ ਵਾਦਾ ਕੀਆ ਇੱਕ ਲਾਸਟ ਵਾਰ ਕੋਰਸ ਗਏ ਯੇਸ਼ੂਆ ਯੇਸ਼ੂਆ ਯੇਸ਼ੂਆ
प्रभु तेरी हजूरी च इकरार किया है, जिन्हें लोगों ने तेरी हजूरी का मजा चखिया है प्रभु, जिन्होंने तेरी हजूरी महसूस किया, प्रार्थना करते प्रभु जाते इतों घर जान ते प्रभु तेरे सामर्थ ना लेके जान। हालेलुया, तेरा वचन इन्हां दे जीवनां च कार्य करे। हालेलुया, हरेक जन दे उत्ते तेरे लहू नूं लगा देना, हरेक जन दे उत्ते तेरे लहू नूं लगा देना। हालेलुया, हर एक बंधन यीशु दे नाम दे विच इन्हां दे जीवनां च टूट जाए। सारे अपने हाथों नूं उठा के कहे प्रभु यीशु मसीह तेरा धन्यवाद, तेरा धन्यवाद प्रभु। जद असीं एक दूसरे तों अलग हुंदे आ ते तेरा पवित्र आत्मा सानूं छूए, हालेलुया, तेरा पवित्र आत्मा साडे नाल छले, तेरा पवित्र आत्मा साडे नाल जाए, तेरा वचन अज साडे नाल जाए, आराधना साढ़े नाल जाए। दाऊद की तरह मैं आराधना नु करा, दाऊद की तरह मैं आराधना नु करा, डैनियल वांगू मैं प्रार्थना नु करा। अब आपस में कृपा साथ में हमारे लिए आज का प्रयास किया और जिन हाथों में बनाया प्रार्थना के लिए प्रार्थना अब कौन ताले में खाए ना बाप को कृषि से कर प्रार्थना ये सुन लिया। अब हमारे प्रभाव ये सबसे का फजल खुदा बाप की मोहब्बत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक इमाम कच्ची के साथ और इमाम कृष्य के साथ और आपके साथ होती रहे। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया, एक बार तालियां बजाइए सारे लोगों को।